हीरो ने अभी उन्होंने ग्लोबली अपनी नियो नेकेड इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल शोकेस कर दी गई एक ऑटो एक्सपो जो कि यूबेक्स नाम से उनकी होने वाली है। अब देखो ये ग्लोबली तो शोकेस की है पर लेकिन ये इंडियन मार्केट में कब आएगी तब हम आपको वीडियो में बता देंगे। पर इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल मुझे काफ़ी अच्छी लगी। यहाँ पर आप सेट डाउन फॉक देख सकते हैं, फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाती है। नेकेड सेगमेंट में है तो बैटरी पैक आपको बिल्कुल खुला देखने को मिल जाता है और आपको मोटर जो है मिड ड्राइव देखने को मिल जाएगी। इसकी ट्रांसमिशन आपको चेन के द्वारा देखने को मिल जाता है, स्विंग आर्म आपको इस प्रकार से देखने को मिल जाता है। पर लेकिन ये इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। तब तक के लिए